एवरीवन गाइस, तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे बूट स्ट्रॉम कॉलिंग स्मार्ट वॉच। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा फ्लिपकार्ट का बॉक्स और अब हम इसे ओपन करेंगे। और ये रहा हमारा स्ट्रॉम कॉलिंग वॉच का बॉक्स और अब हम इसे भी ओपन करेंगे और अब हम देखेंगे हमें क्या क्या रिसीव हुआ है। तो ये देखिए गाइडिंग बुक, वारंटी कार्ड, एंड हमारा मैग्नेटिक चार्जर केबल एंड वॉच इज सो नाइस। जैसे देखी थी उससे तो कई ज़्यादा अच्छी। तो ये रही हमारी वॉच और इसमें फीचर्स भी बहुत अच्छे हैं, सारे मोड्स बहुत अच्छे हैं, वर्किंग बहुत प्यारी है, काम बहुत अच्छी करी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी मैं नई वीडियो डालूँ तो वो वीडियो आप तक पहले पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको ये वॉच पसंद आए तो मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। थैंक यू।